Hi friends, I am Puzzle Hacker, and in this video I'll be sharing you about the basic notations of 3x3 cube. In the next video I'll be talking about the advanced notations, as advanced notations are very important in learning the advanced F12 and OLL PLL tricks. So without wasting any time, let's get started. तो गाइस, इस 3x3 क्यूब के नोटेशन सीखने से पहले हम इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं क्या क्या होता है। जैसे कि इसके अंदर एक 3x3 क्यूब में 6 फेसेस होते हैं और 6 सेंटर पीसेस होते हैं, जैसे कि वाइट सेंटर पीस, रेड सेंटर पीस, ग्रीन सेंटर पीस, ऑरेंज, ब्लू एंड येलो। और इसके अलावा इसके अंदर 12 एच पीसेस होते हैं, जैसे कि ये वाले पीसेस जो कि आपको 12 देखने को मिलेंगे, जिसमें 2 कलर एक साथ आ रहे हैं। और इसके अलावा इसके अंदर 8 कॉर्नर पीसेस होते हैं, जैसे कि ये वाला पीस। इसके अंदर जिनमें 3 कलर आ रहा है वो एक कॉर्नर पीस है जो कॉर्नर में। और ये इसके बारे में बेसिक चीज़ है। और अगर आप जैसे एडवांस नोटेशंस जब सीखेंगे F12 वगैरह, तो उसके अंदर आपको एक चीज़ और देखनी पड़ेगी कि अगर आपने क्यूब को, जैसे रेड फेसिंग है आपके सामने और वाइट ऊपर है, येलो नीचे है, तो आपके लेफ्ट साइड में ग्रीन होगा और राइट साइड में ब्लू होगा। तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए कि जैसे अगर हमने इसको इस तरीके से पकड़ लिया, ग्रीन फेसिंग है, तो अगर वाइट टॉप पे है और येलो बॉटम पे है, तो हमारे लेफ्ट में ऑरेंज होगा और राइट में हमारे रेड होगा। ऐसे अगर अपन हम ब्लू की बात करें तो वाइट टॉप पे है, येलो बॉटम पे है, तो रेड जो है हमारा वो लेफ्ट साइड होगा और जो ऑरेंज है वो हमारा राइट साइड होगा। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी। इसके बाद हम नोटेशन स्टार्ट करेंगे। सो गाइस, अब हम इसकी बेसिक नोटेशंस सीखना स्टार्ट करते हैं। बेसिक में हम सबसे पहले जो नोटेशन सीखेंगे वो होती है आर। नोटेशन का मतलब है कि आप क्यूब को सामने पकड़ के कैसे मूव कर रहे हो। जैसे मैंने इसको ब्लू फेसिंग करके रख रखा है, तो अब मैं इसको कैसे मूव कर रहा हूँ। इसका जैसे ये वाली लेयर मूव कर रहा हूँ, ऐसे मूव कर रहा हूँ, इस तरीके से मूव कर रहा हूँ, ऐसे मूव कर रहा हूँ, या फिर ऐसे मूव कर रहा हूँ, या इस तरीके से कुछ मूव कर रहा हूँ, या फिर ऐसे। यही सारी चीज़ें होती है। या फिर मैं मिडिल लेयर जो होती है इसकी बीच वाली लेयर को, उसको मूव कर रहा हूँ। तो नोटेशंस के हम जब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आएगी आर। तो आप ऐसे मूव करोगे तो उसको कहता है आर, कैपिटल आर, जो आप ऊपर स्क्रीन पे देख पा रहे होगे। अब हम बात करेंगे आर प्राइम की। तो इसके अंदर 3x3 में आर प्राइम जो होता है वो इस तरीके से नीचे की तरफ होता है। राइट साइड में आपकी राइट हैंड से आप नीचे की तरफ क्यूब को मूव करोगे तो हमारा आर प्राइम होगा। आप स्क्रीन पर देख सकते हो उसको कैसे लिखते हैं, देख लेना, आप स्क्रीन के ऊपर आ रहा होगा। अब हम इसकी एफ की बात करेंगे, जो फ्रंट लेयर होती है। जैसे ये फ्रंट लेयर है, ये राइट लेयर थी, तो हमने राइट लेयर की बात करी। फ्रंट लेयर की बात करेंगे तो फ्रंट लेयर में इस तरीके से मूव करते हैं हम। ये होता है हमारा एफ। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये एफ हो गया हमारा। तो अब हम इसकी एफ डैश या एफ प्राइम की बात करेंगे। उसको दो तरीके से बोल सकते हो, एफ डैश या फिर एफ प्राइम। आप ऊपर देख सकते हैं कि जो नोटेशन है वो इस तरीके से है। अगर हम इस क्यूब को, ब्लू को सामने रख के एंटी क्लॉकवाइज में एक बार ऐसे घुमाएंगे तो ये हमारा एफ प्राइम होगा इस तरीके से। और एफ के अंदर जब हम बात करते हैं तो उसके अंदर जैसे इसको ही इसी पोजीशन में अगर मैं इसको इस तरीके से एक बार घुमाऊंगा तो ये एफ होगा। क्लॉकवाइज पोजीशन में हम इस क्यूब को एक बार घुमाएंगे तो वो एफ होगा, और एंटी क्लॉकवाइज में हम इसको एक बार घुमाएंगे तो हमारा एफ प्राइम होगा फ्रंट लेयर को। ये हमारी फ्रंट लेयर है। तो हम इसकी लेफ़्ट लेयर के बारे में बात करेंगे। अभी तक हमने बात करी है इसकी राइट लेयर, जो कि ये वाली लेयर होती है, फ्रंट लेयर जो कि ये वाली लेयर होती है, एंड अब हम इसकी लेफ़्ट लेयर की बात करेंगे। लेफ़्ट लेयर में क्या क्या नोटेशंस होते हैं। लेफ़्ट में जब अपन इसको ऐसे ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो इसका नोटेशन का नाम होता है एल प्राइम, जो आप ऊपर देख सकते हैं। इसको हम एल प्राइम बोलते हैं।
आपको ये सोच रहा होगा कि राइट में जब अपन ऊपर मूव करते थे तो उसमें तो अपन आर बोलते हैं, इसमें एल प्राइम क्यू, बट इसके अंदर लेफ्ट के अंदर जब अपन ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो इसमें एल प्राइम बोला जाता है। तो हम बात करेंगे इसमें अब एल की, कि एल क्या होता है। तो एल बेसिकली जो होता है कि हम इसको डाउनवर्ड्स लेके आते हैं, अपने लेफ्ट लेयर की नीचे की तरफ मूव करते हैं तो वो होता है एल। अगर अपन ऊपर लेके आते हैं तो वो होता है एल प्राइम या एल डैश। और अगर अपन नीचे की तरफ लेके आ रहे हैं, जैसे एक अपन ने जैसे नीचे की तरफ लेके आए, तो ये होता है अपना एल। और अगर अपन इसको एक बार ऐसे ऊपर लेके जाएंगे तो ये अपना हो जाएगा एल प्राइम। और फिर वापस एक बार ऊपर लेके जाएंगे जैसे यहाँ पे है तो ये हो जाएगा अपना एक और एल प्राइम। दो बार एक साथ करने को अपन एल टू प्राइम भी कहते हैं, लेकिन वो अपन बाद में बात करेंगे। आपने देखा होगा ऊपर नोटेशन जो था, जब अपन इसको नीचे लाते हैं तो वो होता है एल। और वैसे ही ये जो है राइट लेयर के बिल्कुल अपोजिट में है। जब अपन राइट लेयर को नीचे लेके आते हैं तो अपन बोलते हैं एल प्राइम, बट इसमें लेफ्ट लेयर में जब अपन नीचे लेके आते हैं तो उसको बोलते हैं अपन एल। तो अपन इसके बैक लेयर के ऊपर बात करते हैं। जैसे अभी तक अपन ने राइट लेयर, फ्रंट लेयर, लेफ्ट लेयर के ऊपर बात कर ली है, तो अपन इसके बैक लेयर के बाद बात करते हैं। तो जैसे ये अपनी फ्रंट में है, जो फेस है ब्लू वाला फेस वो अपने फ्रंट में है, तो अपन इसको इस तरीके से रख के जब इसको इस वाले को मूव करते हैं ऊपर की तरफ तो ये होता है अपना बी। इसको अपन, ये होती है अपनी बैक लेयर, ये अपनी बैक लेयर है। और जब अपन इसको यहाँ से ऐसे रख के ऊपर की तरफ एक बार ऐसे मूव करते हैं तो ये होता है अपना बी। आप ऊपर देख सकते हैं इसको, ये अपना बी होता है। तो अपन इसमें बैक लेयर के ऊपर बात कर रहे थे, तो अपन अब इसके अंदर अपन ने देखा था कि बी क्या होता है। जैसे ये अपना बी होता है, ऊपर की तरफ मूव करना, इसको अपन बी कहते हैं। तो सिमिलरली अगर अपन इसी पोजीशन में क्यूब को इसी तरह होल्ड करके जब नीचे की तरफ एक बार करेंगे तो ये अपना होता है बी प्राइम। और वापस बताता हूँ, जैसे ये क्यूब इस पोजीशन में है पूरा सॉल्व, और अब मैं इस वाली बैक वाली लेयर को, जैसे ब्लू मेरे सामने फ्रंट फेस है तो अपन इसको बैक है, ये बैक लेयर है अपनी ग्रीन, तो अब अपन इसको मूव कर रहे हैं नीचे की तरफ तो ये होता है अपना बी प्राइम, या आप इसको बी डैश भी बोल सकते हो। और इसको आप ऊपर देख सकते हो स्क्रीन पे। तो गैस अपन ने अभी तक बात करी है इसके अंदर राइट लेयर की, जो कि अपन ने इस वाली लेयर के ऊपर बात करी। ये अपना आर ऐसे और ये अपना आर प्राइम। और अपन ने लेफ्ट लेयर के ऊपर बात करी थी, ये होता है अपना, ये होता है अपना एल प्राइम, ठीक है ना। और ये होता है अपना एल, ठीक है। अपन ने फ्रंट लेयर के ऊपर बात करी थी, जो कि अपना ऐसा होता है एफ क्लॉकवाइज, और एंटी क्लॉकवाइज जब अपन मूव करेंगे तो वो होगा एफ प्राइम। फिर अपन ने बैक लेयर के ऊपर बात करी अभी, तो अपना ये होता है बी, और ये होता है अपना बी डैश। तो अपन बात करने वाले हैं अपर लेयर की, जो कि ये वाली लेयर होती है अपने सामने। अपर लेयर को जब अपन मूव करते हैं तो इसको अपन यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसमें दो होता है यू और यू प्राइम। तो इसमें अपन बात कर रहे हैं, जैसे अगर मैं इसको की तरफ मूव कर रहा हूँ तो ये होता है अपना यू, ठीक है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कैपिटल यू। और अब अपन इसके ऊपर बात करते हैं यू डैश की। अपर लेयर के अंदर अपन ने अभी तक बात करी है यू की, अपन बात करते हैं यू डैश की। तो यू डैश उसका जस्ट अपोजिट होता है। जैसे अपन ने इस तरीके से यू मूव करा था तो ये होता है अपना यू, और इसी पोजीशन में क्यूब को पकड़ के मैं अगर इधर की तरफ मूव कर दूं, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट टू राइट जब अपन इसको मूव कर रहे हैं तो वो होता है अपना यू प्राइम, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो अपन बात करते हैं अब डाउन लेयर की। डाउन लेयर जो होती है वो बेसिकली हम इसको मूव करने वाले को हम डाउन लेयर बोलते हैं। फ्रंट फेस पे जब अपन नीचे की तरफ मूव करते हैं तो अपनी डाउन लेयर होती है। और इसके अंदर नोटेशंस होते हैं, जैसे
अपन लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं, जैसे इसको इस तरीके से रेड को इधर ला रहे हैं, तो ये अपना क्या हो जाएगा, डी। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे डी। तो अपन इसके ऊपर बात करेंगे आगे। तो अपन अब डाउन लेयर की बात कर रहे थे, तो डाउन लेयर के अंदर अपन ने बात करी है डी की, जो कि इस तरीके से होता है लेफ़्ट टू राइट। जो अपन मूव करते हैं तो वो होता है डी। अपन बात करेंगे कि अपन राइट टू लेफ्ट जाते हैं तो उसको अपन बोलते हैं डी। जैसे कि मैं वापस इसको ब्लू को वापस लेके आ रहा हूँ सामने, राइट टू लेफ्ट, तो ये होगा अपना डी प्राइम, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये अपना डी प्राइम होता है। एक बार और वापस करके बताता हूँ। जैसे अपन राइट टू लेफ्ट कर रहे हैं, राइट से लेफ्ट की तरफ, तो होता है अपना डी प्राइम। और लेफ्ट टू राइट अगर अपन वापस कर रहे हैं, जैसे एक बार अपन मूव करेंगे लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट से राइट की तरफ, तो ये होगा अपना डी। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगी हो और इससे अगर आपने कुछ सीखा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। थैंक यू।